नमस्कार दोस्तों, गुजरात टाइटन की टीम लगातार दूसरी बार खिताब जीतने से चूक गई। आईपीएल 2023 के फाइनल में उसे चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ 5 विकेट से हार का सामना करना पड़ा। बारिश से बाधित फाइनल में पहले बल्लेबाजी करते हुए गुजरात ने 20 ओवर में 4 विकेट गंवाकर 214 रन बनाए। यह आईपीएल फाइनल के इतिहास का सबसे बड़ा टोटल था। इसके बाद बारिश हुई और डकवर्थ लूज नियम के तहत चेन्नई को 15 ओवर में 171 रन का लक्ष्य मिला। इसे सीएसके ने 5 विकेट गंवाकर आखिरी गेंद पर हासिल कर लिया। मैच के बाद गुजरात के कप्तान हार्दिक पांड्या ने महेंद्र सिंह धोनी की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि अगर उन्हें फाइनल हारना था तो धोनी से बेहतर विपक्ष कोई नहीं हो सकता था।